और रिधिमा सुनाओ क्या हाल है? ओ मम्मी मैं जा रहा हूँ, कल मैं भी नहीं आऊंगा, पहले बता दूं मैं आपको। और बहन और भाइयों, अब आपके सामने व्हाई नो एग्जैजरेशंस। इंडिया में कम्युनिकेशन स्किल्स का रिलेशन इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स से होता है। 3 टिप्स फॉर इफेक्टिव कम्युनिकेशन। कंटेंट मुझे मालूम नहीं, मैं बहुत नालायक आदमी हूँ, पर मैंने क्या किया, दोस्ती कर ली। अब मैं बताने चीनी के बारे में भी आया था और आटा बता के चला गया, तब भी ठीक है। कम्युनिकेशन में मैंने उनको जिंदा रखा। अगर आपके पास शम्मी नारंग वाली नहीं है तो बिल्कुल गलतफहमी मत पालिए कि यही आवाज होनी चाहिए। मेरी सबसे बड़ी जो हैबिट है कि मेरी कोई हैबिट ही नहीं है। एक और यंगस्टर्स में खासकर बड़ी गलतफहमी है बेटा। सो दीज आर द फ्यू टिप्स फॉर यू पीपल। टिप्स नहीं, मास्टर क्लास है। एडिशन 2। They say that the tongue can paint what the eyes can't see. It's almost as if this proverb was written for our mentor today. He's someone with a voice so special that it's carved an identity of its own. Hi everyone and welcome back to Mentor Monday's second edition. Like always, we're here to create a direct dialogue that allows budding professionals to deep dive into the minds of young achievers. Now the mentor we have for you today may not be young, but his enthusiasm towards his profession and skill can give any 20-year-old a run for their money. He's best known for raising the standards of newscasting through the 80s and 90s. He's since gone on to not only become one of the top voices of the country, but the most heard voice of the nation. I'm not exaggerating, his daily listenership is over 130 million people. If you don't believe me just yet, let's just hear something. Dad, could we have something for the viewers, please? Mentorica के Mentor Mondays में आप सभी का स्वागत है। बातों का ये सफर यकीनन मजेदार रहेगा, खुशहाली के दरवाजे चारों ओर से खुले रहेंगे, लेकिन मंजिल आपकी मनचाही होगी। और हाँ, उतरिएगा तभी जब ये वीडियो खत्म हो जाए। Yes, that was golden. That was golden. Yes, you get that, got that right. Mentorica brings to you the voice of metros and the head consultant for all our courses related to communication skills. So ladies and gentlemen, without further ado, help me welcome the golden voice of India, Mr. Shami Narang. Hi, Dad. Hi, mera bachcha. How are you? Aray, kitna mushkil kaam hota hai to interact with your own children. And when you're interviewed, you're grilled by your own children. So like after your mom. No, so everyone who doesn't know this yet, the Narang along with my surname is the legacy given to me by the mentor you're seeing today. I am his daughter-in-law, and till now only Mentorica students and me have had the luxury of learning from him. But today, Dad, we're going to expand your learnings to the rest of the viewers of this video, right? So who better to give us advice on these 4 topics? First, how to get over the fear of public speaking. Second, 3 tips for effective communication. Third, some exercises or tricks to help us modulate our voices better. And fourth, your take on the role of voice when reflecting somebody's personality. Right? So let's just jump right into it, Dad. Amongst many things in your career, one thing that comes naturally to you or seemingly naturally to you is being on stage. But that's not true for everyone else, right? So how do we get over the fear of public speaking? Beta, I always remember one funda in my life, which my father taught me. Unhone kaha tha ki beta, zindagi mein kuch bhi karne jao, pure man se karo, samne wala tumhe ghar zarur aane dega. So, अगर आप इस कॉन्फिडेंस से जाते हैं कि वो आपको कैद नहीं कर लेंगे, दे विल नॉट पुट यू बिहाइंड बार्स, तो आप यकीन मानिए, अगर आपके पास तैयारी है कंटेंट की, आपके पास तैयारी है लोगों के साथ बातचीत करने के जज्बे की, और एक बेसिक फियर, फियर किस बात का, जैसे मैं तुमसे बात कर रहा हूं, हो सकता है सिर्फ मुझे मल्टीप्लाई करना है। आज मेरे सामने एक रिधिमा है, ऑडिटोरियम में स्टेज के सामने हो सकता है हजारों हो, तो मैंने सिर्फ असेस करना है कि मेरी
ऑडियंस मेरी पहली लाइन से, मेरे पहले सेंटेंस से, उनका बेसिक रिएक्शन क्या है, और सेल्फ एप्रिसिएशन उसी वक्त ले लो। पहले ही मैं जाते कुछ ऐसी बात कर देता हूं कि लोग तालियां बजा देते हैं, चाहे वो मीनिंगफुल हो या मीनिंगलेस हो। सो देन इनफैक्ट इट्स अ सेल्फ बूस्टिंग, आई बूस्ट माय कॉन्फिडेंस माय सेल्फ। सो देन देयर इज नो लुकिंग बैक बेटा। सो कंटेंट आपका ठीक होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। लेकिन अगर आपको लग रहा है टू द पॉइंट जरा ज्यादा ऑफिशियल लग रहा है, देन थोड़ा सा ह्यूमर का तड़का लगा दीजिए, थोड़ा सा शेर व शायरी का लगा दीजिए। सो ये एक पैकेज होता है बेटा, ये इसे हम लोग कहते हैं कि अपनी पूरी प्रेजेंटेशन में तड़के लगाना। सो द मोमेंट यू लर्न ऑल दीज तड़काबाजी, यू स्टील द शो, एंड देन सामने वाला इज ऑलवेज रिमेन ग्लूड टू हिज चेयर, एंड देन यू कैन, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज स्टेज के ऊपर फियर को दूर करने का सबसे अच्छा तरीका है कि एक ऑडियंस को कॉन्सेंट्रेट मत करो। आपके पास थ्री डायमेंशनल होता है, लेफ्ट में भी बैठे हैं, राइट में भी बैठे हैं, सेंटर में भी बैठे हैं। यू नॉर्मली एक टेंडेंसी होती है कि हम सेंटर से शुरू करते हैं। आपको लगा कि वाइल एड्रेसिंग द सेंट्रल ऑडियंस आपसे कोई फंबल हुआ, कोई गलती हुई, टर्न टू द लेफ्ट, आपका फियर खत्म हो जाएगा। देन टर्न टू द राइट एज इफ इट्स वेरी नेचुरल। और फंबलिंग होना, गलती होना इज वेरी नेचुरल एंड इट हैज टू बी देयर, नहीं तो ऐसा लगता है एज इफ यू आर मग्ड अप द होल थिंग, और तब आप लोगों के सामने बात कर रहे हैं। तो जितना आप छोटे मोटी गलतियों के साथ, थोड़ा रुक रुक के बोलने के साथ, हाँ आपकी मॉड्यूलेशन करेक्ट होनी चाहिए, आपके स्ट्रेसेस ठीक होने चाहिए, आप जो बोल रहे हैं उसमें क्लैरिटी होनी चाहिए, वो तब कनेक्ट बनता है। और ये जो स्टेज का फियर है आपका, पहले 3 मिनट में अगर मेरी बातों का आप ख्याल रख लेंगे, तो आप वो जो जोर लगा रहे थे अपने कंटेंट को याद करने के लिए, वो नहीं करना पड़ता। पहले क्या होता था, एग्जाजरेशंस होती थी बेटा स्टेज फियर को दूर करने के लिए। तो क्या करता था इंसान, इतना ज्यादा मगअप कर लेता था, और बहन और भाइयों अब आपके सामने, वाई नो एग्जाजरेशंस, खुदा ने माइक्रोफोन दिया है। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, माइक्रोफोन से दोस्ती करना एक और, बिकॉज कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए। फियर कौन कौन से होते हैं, एक फियर तो होता है आपकी प्रेजेंटेशन का, एक फियर आपकी फिजिकल प्रेजेंस और आपके अटायर का, आपके प्रॉप्स का, यार मेरा कोट का बटन तो नहीं खुला रह गया, मैं आते वक्त कंघी नहीं करके आया था। अगर सबकॉन्शियस माइंड में ये चीजें लेके जाएंगे तो आपका फियर कभी दूर नहीं होगा। एक कागज पे लिख लीजिए कि स्टेज पे जाने से पहले मुझे अपनी पर्सनल प्रेजेंस में क्या क्या चीजें देखनी है, ठीक है। आप जाते हैं और आपका पोडियम तक पहुंचने का सफर विंग्स में से उतना ही कॉन्फिडेंट होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि आप जाके बेशक थोड़ा आराम से सांस लीजिए, जाइए बेशक हाय का, ये भी कर सकते, डिपेंड्स ऑन द ऑडियंस। हाँ मतलब आपके, इफ यू द ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इज सिटिंग, यू कांट डू दैट। ओके, इफ यू रीच ऑन द पोडियम, टेक अ स्मॉल पॉज, राइट, आप थोड़ा सा माइक्रोफोन को अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिए, इफ यू हैव पेपर्स विद यू उसको आराम से अरेंज कीजिए। ये सारी चीजें आपका जो बेसिक सफर है, जो विंग से लेकर पोडियम तक का, उसके फियर को निकाल देता है। सो ट्रू, दैट्स एक्चुअली वेरी एक्यूरेट। दैट द सेकंड थिंग दैट आई वांट आवर ऑडियंस टू लर्न फ्रॉम यू आर 3 टिप्स फॉर इफेक्टिव कम्युनिकेशन, स्पेशली बिकॉज इंडिया में कम्युनिकेशन स्किल्स का रिलेशन इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स से होता है, जबकि इंग्लिश एक भाषा है, इट्स अ लैंग्वेज दैट यू कम्युनिकेटेड, एंड कम्युनिकेशन इज अ स्किल। सो 3 टिप्स दैट कुड हेल्प अस कम्युनिकेट इफेक्टिवली। जब भी आप कम्युनिकेट करते हैं बेटा, किसी से अपनी बात को, सामने वाले को पहुंचाना चाहते हैं, पहले 5 मिनट या 3 मिनट, 2 मिनट, जैसा भी आपको वक्त मिलता है, यू गॉट टू बी वेरी गुड लिसनर। फर्स्ट लिसन टू हिम, पहले उसकी साइकोलॉजी, उसका कैलिबर, उसकी अपनी स्किल कैसी है। आप अपनी स्किल को इतना भारी भरकम भी मत मनाइए, वो कॉम्प्लेक्स से ही मर जाए और आपसे कुछ पूछे ही ना। सो व्हाट यू डू व्हेन यू लिसन टू समवन, देन यू कैन
probably you can draw the facts ki ye aadmi se main itna mazak kar sakta hu, itna intellectual ho sakta hu. Pehle to aapne usko assess kiya uske pehle do sentences ko sunne ke baad ki is aadmi ko is he well tuned to me or is he of the same nature aur ye khudus hai mazahiya hai pyar wala hai ye, हाँ ये गालिब की औलाद है. So, you got my point. So, आप पहले सुनने के बाद और उसकी अपनी भाषा उसकी अपनी लैंग्वेज कैसी है then धीरे धीरे यू गॉट टू somehow यू नो लाइक योर ओन स्किल उसकी बिलावजह की प्रोजेक्शन मत करो कि देखा मैं कितना अच्छा बोलता हूं है ना. तो उसको आप एक सेंटेंस बोलिए क्या वो कनेक्ट हुआ आपके साथ. लंबी बात मत करिए. अगर मैंने कहा और बब्बू तुम क्या करते हो पर मैं को बब्बू तुम क्या करते हो तुम को कहीं पहले मैंने देखा है शायद तुम लोधी कॉलोनी में रहते हो. अगर ये पहले एकदम कह दूंगा तो उसको तीनों में से कुछ भी याद नहीं रहेगा. सो ट्रू. और फिर उसका कॉन्फिडेंस अगर आपने सामने वाले का और अच्छा करना है लगता है कॉम्प्लेक्स टैग. सो द फर्स्ट लेसन कम्युनिकेशन स्किल में सामने वाले को कंफर्टेबल करना. कंफर्टेबल कैसे करोगे बेटा. बेटा क्या नाम बताया आपने. बब्बू चौधरी. बहुत प्यारा नाम है आपका. आपने जैसे ही ये कहा अच्छा बेटा आप दिल्ली में ही रहते हैं. मुझे मालूम है उसने कहा था कि आई एम फ्रॉम दिल्ली. दिल्ली में किस जगह. फिर धीरे धीरे आप अपने सेंटेंसेस की लंबाई को बढ़ाते चलिए और उसका अपनी कॉन्वर्सेशन में अच्छा बब्बू एक बात और बताओ बेटा. आपने अपनी कॉन्वर्सेशन में पहले एक मिनट में चार बारी उसका नाम ले दिया. अगर आपसे बड़ा है तो मिस्टर सो एंड सो तो वो ही फॉल इन लव और शी विल फॉल इन लव विद यू. सो ट्रू. दूसरी बात कम्युनिकेशन का जो सबसे बड़ा प्रिंसिपल मैं बच्चों को बताता हूं. यू नो यू आर द वॉइस द वर्ड बैंक और व्हाट यू कॉल इट वोकैबुलरी जिसे हिंदी में शब्दावली कहते हैं हम लोग वो आपका बहुत बड़ा खजाना होना चाहिए आपके साथ में. एक पूरा ट्रंक लेके चलिए उसका. यू नो व्हाई. सपोज मैं कहता हूं कि रिदिमा कभी हमारे घर आइएगा मैं गीतांजलि के पास रहता हूं. वो आपने देखा होगा एमएमटीसी के करीब या फिर वो साकेत के नजदीक. सो मैंने करीब भी कह दिया मैंने नजदीक भी कह दिया करीब भी कह दिया और बिल्कुल डाकखाने के पास. तो मैंने क्या किया सिनोनिम्स का इस्तेमाल किया ताकि मेरी मोनोटनी टूट रही है बात की. टेक्सचर आ जाता है. टेक्सचर आ जाता है बात में. इवन पढ़ाने में भी. Even when you communicate to a serious audience also, तो दोस्तों ladies and gentlemen, हजरात खवातीन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ मौजूद हाजिर ये भी होता है देवी और सज्जनों ये भी होता है. सो मैंने क्या किया मैंने उनको हर तरफ से घेरा उनको सिर्फ एड्रेस करने में. कंटेंट मुझे मालूम नहीं मैं बहुत नालायक आदमी हूँ मुझे मालूम ही नहीं है कि कंटेंट में बहुत दम लगाना पड़ता है यार बताने क्या आया था इन्हें. पर मैंने क्या किया दोस्ती कर ली. अब मैं बताने चीनी के बारे में भी आया था और आटा बता के चला गया तब भी ठीक है. कम्युनिकेशन में मैंने उनको जिंदा रखा. बिल्कुल. सो क्या होता है यू नो लाइक वो इंसान जो आपको सुन रहा है. दूसरी बात अगर आपको लगता है कि आपके खासकर यंगस्टर्स को बताना चाहता हूं 10 लोग आपके सामने हैं फ्रेंड्स हैं और प्लीज फॉर गॉड सेक अगर वो कहता है ही सुशील ही इज रमैया शी सुधा शी सरिता रिधिमा रिंकू वट एवर इट इज. तो कोशिश कीजिए कि आपको जिन तीन लोगों को कम्युनिकेट एक्चुअली करना है उनके नाम ग्रास्प कर लीजिए. देन एकदम से कहिए अच्छा रिंकू तुम क्या कहना चाह रहे थे बेटा. अच्छा सरिता आपको वो लोग पागल हो जाएंगे कि 10 लोगों को इंट्रोड्यूस कराया और मैं इतना इंपॉर्टेंट हूं कि मेरा पहली बार इनको नाम याद हो गया. जबकि मैंने उसकी एक्सरसाइज की थी मैंने पहले स्पॉट आउट किया कि मुझे किन तीन बच्चों के साथ होकर. फिर उसके बाद सॉरी बेटा मैं याद नहीं रहा आपका नाम क्या है बच्चे. अब जब आप 7वें नंबर पे आए तब तक आप 3 के साथ रिलेशन बना चुके हैं आपने उन 7 लोगों की बात भी उन 3 लोगों को कम्युनिकेट कर दी है. ठीक है. सो क्या हुआ दीज 3 पीपल आउट ऑफ 10 नाउ दे हैव बिकम माउथ पीसेस फॉर ऑल रिमेनिंग 7.
ये हमेशा याद रखो कि आप कम्युनिकेट करते वक्त पर्सनल रैपो, पर्सनल कनेक्ट, अब उसके बाद आपकी बारी आती है कम्युनिकेट स्किल, आपके पास कंटेंट में क्लैरिटी होनी चाहिए। और अगर आपको लगता है कि आप सोच के आए थे कि आप बहुत लंबा बोलेंगे, पर अगर आपको लगता है आपके 3 पॉइंट भी अगर उसके याद आ गए, तो वो इतने खूबसूरती से बोलिए कि अगर बाकी के 7 पॉइंट नहीं भी याद आए तो कोई बात नहीं। That's beautifully explained, but इसमें और फिनेस लाने के लिए वॉइस मॉड्यूलेशन के लिए कुछ एक्सरसाइजेस या ट्रिक्स अगर आप हमें बता पाए। हाँ बेटा, देखिए क्योंकि अगर आप जिंदगी में बातचीत कम्युनिकेट करते हैं तो मुझे लगता है अपनी वॉइस का ख्याल करना बहुत अच्छा है। जिस तरह से आपकी माँ खाना बहुत अच्छा बनाती हैं, लेकिन उसे अगर अच्छी थाली में ना परोसा जाए तो खाने का मजा नहीं आता, इसी तरह आपके पास बातचीत कितनी भी अच्छी हो लेकिन आप कम्युनिकेट करते वक्त आपके गले में खराश आ रही है, लैरेंजाइटिस है, फेरेंजाइटिस है, आपकी वॉइस स्लिप कर रही है, अब बोलते वक्त इतना स्ट्रेन पड़ रहा है कि यू स्टार्ट कॉम्प्रोमाइजिंग कि चलो आगे मैं बोलती ही नहीं, कम्युनिकेट करना भी चाह रही है फिर भी नहीं कर रही, इसलिए वॉइस का ख्याल करना बहुत जरूरी होता है। वॉइस बेटा बिल्कुल म्यूजिक की तरह होती है। वॉइस कई बार आपकी जो पर्सपेक्टिव होता है बहुत सिंपल होता है कि अगर आप मेरे पास बैठी हैं अगर, तो मैं बोलूंगा रिधिमा बेटा क्या कर रही हैं आप, मैं वॉइस अब्यूज क्यों करूं, मैं एक्साइटमेंट में आके क्यों बोलूं, और रिधिमा सुनाओ क्या हाल है। सो नाउ द फर्स्ट लेसन इज नो वॉइस अब्यूज। एक और यंगस्टर्स में खासकर बड़ी गलत फहमी है बेटा कि इफ यू स्मोक, अगर हम सिगरेट पियेंगे तो विल साउंड वेरी सेक्सी, यू नो बैरिटोन, ये यू नो लाइक, है ना, दिस इज एब्सोल्युटली अ मिथ, अ मिसकंसेप्शन, एब्सोल्युटली। सो नेवर इंडल्ज इन स्मोकिंग। देन दिस इज अ सिंपल पॉइंट। और अगर सबसे अच्छा जो है बेटा, हमारे खुद शास्त्रों में, हमारे देश में जो सबसे अच्छा उच्चारण है वो ओम का है। अब पूछोगी कैसे? हम लोग खाली जब ओम बोलते हैं तो ठीक है, वो ईश्वर को याद करने का एक तरीका है, लेकिन ओम जो बना है वो अ उ म से बना है, एंड इट हैज गॉट अ साइंटिफिक रीजन ऑल्सो। सो जो भी मुझे देख रहे हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि उसको डिवाइड कीजिए। बेस्ट प्लेस टू रिसाइड दिस ओम स्पेशली इन विंटर्स, योर बाथरूम, बिकॉज वेन यू टेक बाथ, वेन यूर अंडर शावर, आप गर्म पानी से नहाते हैं, वो एक स्टीम चैम्बर में कन्वर्ट हो जाता है। आफ्टर यू फिनिश बेदिंग जस्ट 10-10 सेकेंड लगाइए, वो आपके स्टमक के मसल्स को फ्लेक्सिबल बनाएगा। ओ लंग पावर को मजबूत करेगा। म ई एन टी these tracks, then now you slide, आप इसको ओम में कैसे कन्वर्ट करेंगे? 10 सेकेंड आ रखा, 10 सेकेंड ऊ रखा, 10 सेकेंड म रखा, now you slide it, ओम, master class, ओम, perfect, when you do every morning, you'll see the difference, so, and but, lowest octave पे, lowest octave, ये नहीं, no, don't start with this. So these are the few tips for you people. This has been a masterclass for anybody who wants to start improving their voice quality at least. And now I want to understand voice quality. से मैं अपने last point पे आना चाहूँगी कि Dad, you are somebody who's been defined by his baritone. You are known for your narrational style. But तो आपका क्या टेक है, आपका पर्सपेक्टिव मैं जानना चाहती हूँ कि किसी की पर्सनालिटी में उसकी आवाज का कितना हिस्सा होता है? हाउ डज इट इफेक्ट समबडीज पर्सनालिटी? बड़ा सिंपल एग्जांपल बेटा, हमारे घर में बहुत अच्छे अच्छे खाने बनते हैं, लेकिन उस खाने को आप अखबार के टुकड़े पर डाल के दे दीजिए, क्या कोई खाएगा? नहीं खाएगा ना। तो इसलिए माँ हमारा ये भी ख्याल करती है कि जब मैं अच्छा खाना बनाऊं तो क्रॉकरी भी उस दिन बेहतरीन निकाली जाए। जी। So, आप कौन सी थाली में खाना परोस रहे हैं, दैट्स ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट।
how you serve your food. Similarly, you have the content. You can speak well, but then while delivering, when you come for the oration, तो आपसे बोला नहीं जा रहा बिकॉज आपका गला साथ नहीं दे रहा. मैं ये नहीं कहता कि आवाज अगर आपके पास शम्मी नारंग वाली नहीं है तो बिल्कुल गलत फहमी मत पालिए कि यही आवाज होनी चाहिए. आप अपनी मॉड्यूलेशन को उसी तरह का बना लेते हैं. उसका एक एग्जाम्पल देता हूं आप सबको बेटा. वॉइस अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं रखता कि खाली वॉइस इंपॉर्टेंट है. वॉइस और स्क्रिप्ट का कंटेंट का कॉम्बिनेशन इज मोर इंपॉर्टेंट. अगर मैंने कहा कि मैं कोई साधु संतों की बात करना चाहता हूं, तो मैं वॉइस अच्छी होने की वजह से या प्रैक्टिस होने की वजह से, रियाज होने की वजह से मैं कहूंगा साधु संतों से प्रेरणा पाकर मफतलाल ग्रुप पेश करते हैं अमृतवाणी, आई एम द गॉड्स वॉइस. और आई वॉन्ट टू, आप बच्चों की, लड़कियों के, खवातीन महिलाओं के, मैं टॉयलेटरीज या कॉस्मेटिक्स पे बात करना चाहता हूं जहां सुंदरता की बात है, ब्यूटी की बात है. ठीक है ना, आपके सौंदर्य का अब नया राज लक्स खूबसूरती की देन है. फॉर एग्जाम्पल Hashtag not sponsored. So this is how you somehow communicate. But अगर सपोज करो मैं एक मशीन बेचना चाहता हूं, मशीन बेच रहा हूं, हाँ आज ही लीजिए बिल्कुल नया एक ऐसा स्कूटर जो आपको पहुंचाएगा आपकी मंजिल तक, तो लेना मत भूलिएगा ये स्कीम 15 अगस्त तक. आपके नोट्स चेंज हो गए आपकी. पर अगर मैं सॉफ्ट में बोल देता आपका स्कूटर आपको पहुंचाएगा, तो आपका स्कूटर कभी पहुंचा ही नहीं पाएगा. तो यू हैव टू थिंक अबाउट द प्रोडक्ट और द सब्जेक्ट. तो इसलिए आवाज इंपॉर्टेंट होती है आपके पास होना. लेकिन आप कहेंगे हमारे पास नहीं है. मैं इत्तेफाक नहीं रखता बेटा इस बात से भी. हमारी नानी, दादी, चाची, मामी, भुआ सबके पास मॉड्यूलेशन है, वॉइस है. आपको याद होगा जब आपकी नानी या दादी अपने सर्वेंट को बुलाती होगी तो वो कहती होगी छोटू जरा चाय लाओ. ये क्या चाय बनाई है, है ले जा. इस ऑक्टेव से शुरू हुई, इस ऑक्टेव पे खत्म हुई. मैं नहीं पीनी तेरी चाह. कहां पर, इतनी नेचुरली हम सबके पास मॉड्यूलेशन है, बस इसका इस्तेमाल करना आना चाहिए. That this has been incredible. You are an institute in itself and we're so glad to have you on our panel. But now I want the viewers to get to know you a little more personally, right? Yes. Because as fun, even more fun, jitni serious aapki voice hai, utni hi fun aapki personality hai. So first thing, are there any daily habits or rituals that you do to ensure that you have a productive day? Sabse badi jo habit hai, ki meri koi habit hi nahi hai. Matlab main zindagi mein kisi bhi cheez ko अगले दिन के लिए प्लान नहीं करता. हाँ इतना प्लान कर लेता हूं कि कल शेव करनी है, ब्लेड है या नहीं है, शेविंग क्रीम है या नहीं है. इससे ज्यादा जो मिल गया उसी को मुकद्दर समझ लिया, उसी को अपना मोटो माना है, उसी को अपनी जिंदगी की फिलॉसफी माना है. हमारे वाले साहब, मेरे फादर, आपके दादाजी एक चीज सुनाते थे कि कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक. यू नेवर नो. बट अपना जो आज का मोमेंट है, जो प्रेजेंट है, आई थिंक लेट्स एंजॉय दैट. दैट वाज ब्यूटीफुल डैड. बट नाउ आई एम गोइंग टू टेक यू इनटू दिस सेक्शन कॉल्ड अ रैपिड फायर. ओके, वाह वाह वाह. इट्स लाइक अ रैपिड फायर इन व्हिच आई एम गोइंग टू थ्रो फाइव वर्ड्स एट यू. जस्ट रिस्पोंड विद द फर्स्ट वर्ड और फ्रेज दैट कम्स टू योर माइंड. राइट, ओके. आई विल ट्राई. यू विल नेल इट. नोइंग यू, यू विल नेल इट. सो लेट्स गेट इनटू इट. फर्स्ट वर्ड, इंडियन न्यूज़ चैनल. Keep it off. Keep it off. Got it. Second, legacy. Pass it gracefully. Lovely. Third word, music. Food for soul. Food for soul. Fourth word, stage. Confidence. Confidence. And fifth word, new normal. Be normal.
Just be normal. It's okay. Got it. And before you leave us, Dad, could you give us all a mentor mantra? So a word of wisdom or encouragement for our generation as far as communication skills are concerned. बेटा जब आप विजडम की बात करते तो ऐसा लगता है कोई जैसे मैं कोई बाबा हो गया हूँ वैसे, लेकिन कोई ऐसी बात नहीं है. और मैं यंग जनरेशन को क्या सिखाऊंगा या सीखने वाले को क्या सिखाऊंगा, मैं तो खुद हर जनरेशन से सीखता हूँ. इसी तरह से मैंने अपने फादर से एक बात सीखी थी. He always used to tell me, don't kill your desires. Don't kill your desires. अगर आप अपने desires को पूरा करना चाहते हैं, जरूर करिए. You want to have a drag, drag. You want to drink, drink. You want to make a girlfriend, you want to go for a date, must do that. So don't kill your desires, but don't get killed for desires. Brilliant. Indulgence को, अपनी indulgence को बहुत ज्यादा मत करो. So, in a nutshell, हसरतों को ना मारा कभी, हासिल के लिए मरा नहीं. Dad, आपके बाद बात करने का जो टास्क है ना, ये कोई नहीं बताता कितना टफ होता है. बट थैंक यू सो मच फॉर डूइंग दिस एपिसोड एंड वी आर सो ग्रेटफुल एवरीवन एट मेंटोरिका फॉर हैविंग यू एज अ पार्ट ऑफ आवर इंस्टीट्यूट. और देखो सबसे बड़ी बात है बेटा, तुम तो ग्रेटफुल क्या होगी, इतना ग्रेटफुल होने की जरूरत नहीं है. रादर आई एम मोर ग्रेटफुल कि मुझे तुमने मौका दिया तुम्हें जानने का कि तुम कितनी अच्छी हो, कितना अच्छा बोलती हो. आई एम सो प्राउड ऑफ यू. How cute that. Okay, I'm blushing up. Everyone else who watched, thank you so much for watching this video. I'm sure you got to learn a lot. And if you have any questions, doubts, please leave them in the comment section below. Also, don't forget to share the video if you think it will be of benefit to somebody. And till then, keep growing, keep learning, and we'll see you next Monday. Bye-bye.